स्टोरी टाइम एक दफा का जिक्र है कि एक खूबसूरत जंगल में एक की घर में सात छोटे बच्चे रहते थे उनकी वालदा कैट जो कि बहुत समझदार और होशियार थी अपने बच्चों को हमेशा एहतियात करने की नसीहत करती रहती थी एक दिन कैट ने अपने बच्चों को कहा मेरे प्यारे बच्चों तुम सब बाहर जाकर खेल सकते हो लेकिन याद रखना जंगल में एक खतरनाक लुमड़ी रहती है वो तुम्हें नुकसान पहुंचा सकती है बच्चों ने अपने वालिदा की बातों को संजीदगी से सुना और वादा किया कि वो मोहतात रहेंगे लेकिन जब कैट बाहर गई तो लुमड़ी ने बच्चों को देख लिया और उनसे बात करने के बहाने उनके करीब आई लुमड़ी ने कहा कितने प्यारे बच्चे हो तुम सब मैं तुम्हें एक खूबसूरत तोहफा देना चाहती हूं सब बच्चे खौफजदा हो गए और छुपने की कोशिश की लेकिन एक बच्चा जल्द ही लुमड़ी की बातों में आ गया इसने लुमड़ी से कहा हम तो अपने वालिदा की बातों को याद करके बाहर नहीं जा सकते लूमड़ी ने ये सुनकर गुस्से से कहा अच्छा तो फिर मैं तुम्हें अपने जाल में फंसा लूंगी वो बच्चों के साथ खेलने के लिए एक खतरनाक मंसूबा बनाने लगी मगर इसी दौरान वापस आ गई और उसने लुमड़ी को भगा दिया मी अपने बच्चों को गोद में अल्फाटे आलिफ और उन्हें महफूज तरीके से घर वापस ले आई कैप ने कहा याद रखो किसी भी अजनबी पर भरोसा मत करना चाहे वो कितनी भी चालाक क्यों न हो तब से बच्चों ने सीखा कि वालदेन की नसीहतें हमेशा हमारी हिफ़ाज़त के लिए होती हैं और कभी भी किसी के बाकाई में नहीं आना चाहिए